हेलो फ्रेंड्स, पांडे इलेक्ट्रॉनिक्स में आप सबका स्वागत है। ये है कैप्सन कंपनी का पीवीटी 601 जिसको आज मैं रिपेयर करने वाला हूँ। ये सेम टू सेम स्टैंडर्ड पीवीटी 501 के जैसा ही है, लेकिन ये दूसरे कंपनी का है। तो इसमें पीवीटी 601 लिखा हुआ है और इसका फॉल्ट मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें क्या फॉल्ट हुआ है। चलिए मैं मशीन को ऑन कर देता हूँ। मैंने इसको खोल के रखा हुआ है। देखिए मैंने मशीन को ऑन कर दे रहा हूँ, ऑन कर दिया है और अभी मैं इसका वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ और आपको दिखा रहा हूँ। तो आप सुन पा रहे हैं, इसका वॉल्यूम बढ़ाने के बाद इसका आवाज़ जो है फट जा रहा है। तो इसमें बस इतना ही प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम तो छोटा है, लेकिन मैं इसको काफ़ी देर से इसको चेक कर रहा हूँ। मुझे इसका प्रॉब्लम ढूंढने में काफ़ी टाइम लगा है। इस एम्पलीफायर में बहुत ज़्यादा धूल लगा हुआ था, जिस वजह से इसके कंपोनेंट जो है जंग लग के टूट गए थे। तो यहाँ पे 4 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है 548। इन चारों को मैंने चेंज कर दिया है और ये ट्रांजिस्टर टूट चुके थे, तो मैंने इसको नया लगा दिया है। और इसका फॉल्ट मैंने ढूंढ लिया है, इसमें क्या फॉल्ट हुआ है। चलिए पहले मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं मशीन को ऑन कर दे रहा हूँ। मैंने मशीन को जो है ऑन कर दिया है। देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक 1 मेगा का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे 1 मेगा का रेजिस्टेंस लगा हुआ है। तो ये ख़राब है, मैं आपको चेक करके दिखा दे रहा हूँ। इस ट्रांजिस्टर को, यहाँ पे आप ट्रांजिस्टर जो देख रहे हैं, इस ट्रांजिस्टर को इस रेजिस्टेंस के द्वारा इसको सप्लाई मिल रहा है। तो ये जो रेजिस्टेंस है ये ओपन हो गया है, जिसके वजह से इस ट्रांजिस्टर को सप्लाई बराबर नहीं मिल रहा है। तो मैं आपको वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए मैं इसका वोल्टेज चेक करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए मैंने मशीन को जो है ऑन कर दिया है। मैंने एम्पलीफायर को जो है ऑन कर दिया है और मल्टीमीटर को डीसी 200 के रेंज में सेट कर लिया है। और अभी मैं इसका वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। तो मल्टीमीटर पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे 23 वोल्ट आ रहा है और 1 मेगा का रेजिस्टेंस यहीं पे लगा हुआ है और उसका एक छोर यहाँ पे है जो ट्रांजिस्टर के कलेक्टर पे आया हुआ है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए 0.2 वोल्ट आ रहा है यहाँ पे, जबकि यहाँ पे वोल्टेज आना चाहिए। तो मैं ये जो रेजिस्टेंस है 1 मेगा का, इसको बदल ले रहा हूँ। देखिए ये वाला रेजिस्टेंस है, इसको मैं बदल लेता हूँ और उसके बाद आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने रेजिस्टेंस को लगा लिया है। मेरे पास 1 मेगा का रेजिस्टेंस नहीं था, तो मैंने 2.2 मेगा ओम्स का रेजिस्टेंस को सीरीज में करके यहाँ पे लगाया हुआ है, जिसका वैल्यू 1.1 मेगा ओम्स का हो गया है। तो रेजिस्टेंस को तो मैंने लगा लिया है। अभी मैं एम्पलीफायर को ऑन कर रहा हूँ और इसको चेक कर रहा हूँ। देखिए मैंने एम्पलीफायर को जो ऑन कर लिया है। तो अभी तो इसका आवाज़ सही हो गया है और अभी इसका वोल्टेज देख लेते हैं कि वोल्टेज जो है बराबर वहाँ पे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। देखिए मैं इसका वोल्टेज जो है चेक कर रहा हूँ। मल्टीमीटर पे आप ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पे 23 वोल्ट आ रहा है और यहाँ पे देखिए यहाँ पे 1.6 वोल्ट आ रहा है, जबकि यहाँ पे पहले वोल्टेज नहीं आ रहा था। अब ये बिल्कुल सही हो गया है। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।